हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू कर रहा हूं वह ग्रिलिंगटस BM टैबलेट है। इसे फ्रैंको इंडियन फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, रिव्यू करूं स्टार्ट इसके पहले करूंगा आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक आ जाएँ और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। फ्रेंड्स, आइए रिव्यू कंटिन्यू करते हैं। अगर इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसमें टर्बुटालिन 2.5 mg प्लस ब्रोमहेक्सिन 8 mg की मात्रा में उपलब्ध होता है। बात करते हैं इस मेडिसिन के प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो इस मेडिसिन का प्रमुख इस्तेमाल खांसी के लिए किया जाता है। अब बात करते हैं प्राइस के बारे में। तो 10 टैबलेट के एक स्ट्रिप मार्केट में 15 रुपये की उपलब्ध होती है। डिफरेंट फार्मास्यूटिकल ऐप के द्वारा आप इसे कुछ कम कीमत पर भी प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं अगर यह मेडिसिन आपको ना मिले तो दूसरी कौन सी मेडिसिन आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इटॉक्सिन B टैबलेट जिसे इंडस्विफ्ट लेबोरेटरीज लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, इटॉक्सिन B40 टैबलेट जिसे इंडस्विफ्ट के द्वारा बनाया जाता है, और कफ एक्स टैबलेट जिसे इंटास फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा बनाया जाता है। ये कुछ ऐसे ब्रांड हैं जिन्हें आप इस टैबलेट के न मिलने की स्थिति में भी परचेज कर सकते हैं। अब जैसा मैंने पहले आपको बताया, इसका प्रमुख इस्तेमाल खांसी के लिए किया जाता है। खांसी की ऐसी अवस्था जिसमें कफ आता हो या सूखी खांसी आती हो, दोनों स्थिति में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसके मेन कंटेंट के रूप में ब्रोमहेक्सिन है जो खांसी को दूर करने के लिए हेल्प करता है। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं ग्रिलिंगटस BM टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट में नोजिया, इंडाइजेशन, ब्लोटिंग, डायरिया, डिजीनेस, हेडेक, ट्रेमर, स्वेटिंग्स का होना, स्किन रैशेस का होना और हार्ट रेट का बढ़ना और पाल्पिटेशन का होना, इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। तो फ्रेंड्स, ये था इसके साइड इफ़ेक्ट। और अब बात करते हैं कि मेडिसिन को सेल्फ मेडिकेशन आपको नहीं करना चाहिए। डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। सेल्फ मेडिकेशन बहुत हार्मफुल हो सकता है, इसलिए आपको इससे बचना चाहिए। डे बाय डे प्रैक्टिस में मैं ग्रिलिंगटस BM टैबलेट का इस्तेमाल करता हूँ और अच्छा रिजल्ट प्राप्त करता हूँ। तो फ्रेंड, ये था एक छोटा सा रिव्यू। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपने कभी ग्रिलिंगटस BM टैबलेट का इस्तेमाल किया है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है। फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी अच्छे टॉपिक के साथ फिर आप तक मैं उपलब्ध होता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।